गाइस क्या भी साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हैं तो अभी से ढूंढना बंद कर दो, क्योंकि मैं आपको अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट देने वाला हूं। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और सब्सक्राइब फ्री है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओपन करना है को न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। कोई सा भी एक इमेज लेके दिखा देता हूँ चेक करने के लिए। उसके बाद आपको ऑडियो पे क्लिक करना है, साउंड इफेक्ट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे साउंड सुना देता हूँ।